Investors Forum India was apparently set up as an ideology of a few visionaries who call themselves real estate experts. The group's website features an impressive range of plots, apartments, and commercial properties in its portfolio. What part of the company's acquisitions is tainted with black money? The reporter poses the question to the portfolio manager, Harendra Kumar. The portfolio manager replies, 40 to kara hi dunga. Settle down karana hai. Aap batao kitna percent black adjust kar sakte hain, very frankly. I'm talking about it. Kitna bol rahe ho aap? 60%. Isme main aapka 40 to kar dunga, to baat 40 to kar dunga. Ek second bol sakta hu. Nirang ji. Portfolio manager checks with his senior and confirms to his client that he can accommodate a generous 60% of sale amount in cash. Now say hello to his senior. Dheeraj Sharma is director of finance and enjoys the pride of place on the company's website. Cobra Post reporter checks with him about the percentage of black money that can be accommodated in bulk sale deals. Sharma confidently affirms, 60-40 ratio mein kar lena. कर देंगे इसको हो जाएगा उसमें कोई मुश्किल नहीं है. Incidentally, the director of the company has influential overseas connections. कितना परसेंट हो जाएगा? कितना परसेंट ब्लैक हो जाएगा? दूसरा चीज, आप जो ब्लैक अलॉटमेंट लेटर जो वाइट के बाद आप दे देंगे, ब्लैक के साथ में डाउन पेमेंट करवा दूंगा. एक महीने में 90% पेमेंट. आप दूसरी चीज, जो ब्लैक का जो ट्रांजैक्शन होगा, मैं ये चाहता हूँ कि इंडिया से बाहर कहीं कर लें आप. पॉसिबल है? दुबई सिंगापुर कहाँ होगा? कहाँ हो जाएगा? दुबई हो जाएगी. Commendable confidence at display here from the senior management. He can arrange for the cash amount to be collected in Dubai. He tells his client, Dubai mein hi ho jayegi. How exactly is he going to arrange for a cash transaction outside the country? Our reporter asks for an explanation and the director's response has all the trappings of a hawala transaction. Nahi theek hai, aap log flats mein kuch kam kar dijiye, baaki film dekh lete hain. Kal mein क्या हो जाएगा कम बताएं? जैसे कुछ टोकन आप पर के बात करेंगे? नहीं, आप बता रहे क्या होगा? हो जाएगा. कौन क्या? आप 90% में पेमेंट करो ना. हाँ, नहीं, 90% पेमेंट एक महीने के अंदर. आप व्हाइट ब्लैक दोनों, आप व्हाइट का ट्रांजेक्शन, सॉरी, ब्लैक का ट्रांजेक्शन आप जब बोलो, आप अकाउंट नंबर दे दीजिएगा, आपका ट्रांजेक्शन हो जाएगा. ठीक है, ब्लैक का तो अकाउंट में कैसे आएगा? हैं, ब्लैक का अकाउंट में कैसे आएगा? तो आप दुबई में ट्रांजेक्शन कैसे करेंगे? ब्लैक देंगे आप? तो वहाँ आप कैश लेंगे? अगर अकाउंट में तो वाइट होगा ना? नहीं, तो आपका जो वहाँ का जो अकाउंट होगा, जो मतलब रियली मैं खुल के बात कर रहा हूँ, वहाँ हमारा HSBC में अकाउंट है. ठीक है, तो वहाँ से हमको निकाल के देना है. नहीं, तो हमारे लिए तो ब्लैक ही, हमारा ब्लैक मनी ही पड़ा हुआ है. शर्मा क्लैरिफाइज दैट ब्लैक मनी व्हेन डिपॉजिटेड इनटू अ बैंक बिकम्स व्हाइट एंड थस रिकॉर्डेड. ही विल ऑर्गेनाइज अ मैन टू कलेक्ट द कैश इन पर्सन. In his words, वही का वही बंदा मिल जाएगा, वही कलेक्ट कर लेगा सारा. The director's words should ring a deafening gong to the income tax department. With 60% of the sale amount accommodated in cash, how is IFI going to deal with the mandatory circle rate?
Well, Investors Forum India will deal with it only if it cares. With absolute disregard to the government stipulated rules for sale of real estate, Sharma says, circle rate se matlab nahi hota isme. Circle rates nahi kuch nahi. अब बाद में उसको रजिस्टर में कुछ प्रॉब्लम तो नहीं आएगी ना, तो वहाँ सर्किल रेट क्या है वहाँ का? सर्किल रेट से मतलब नहीं होता इसमें, इसमें होता सेल वैल्यू। अच्छा, सर्किल रेट तो हमेशा कम ही होगा, सर्किल रेट तो हमेशा कम ही होगा। मतलब अगर सर्किल रेट से कम पे अगर हम वाइड देते हैं तो फिर तो प्रॉब्लम होगी ना रजिस्ट्री में। सर्किल रेट में आप सब सर्किल रेट में आपको टेक्निकली क्या होता है रजिस्ट्री का सर्किल रेट 10 लाख। अच्छा ठीक है, अब गवर्नमेंट ये नहीं कहती सर्किल रेट 10 लाख का है तो आप 10 लाख का ग्राहक मिलेगा तभी बेच पाओगे। आपको 8 लाख का ग्राहक मिलता है आप 8 लाख में बेच सकते हो। सेल वैल्यू क्या होगी? 8 लाख। लेकिन काम कितने पे लगेगा? 10 पे लगेगा। गवर्नमेंट कहेंगे 10 से मतलब है, आप चाहे किसी को 2 लाख का फ्लैट बेच दो, आप किसी को 3 लाख में बेच दो, सेल वैल्यू कुछ भी हो उसका कोई वो बंदिश नहीं होती है। जब ऐसी बात है 60% से अगर हो सकता है कुछ चांसेस है ब्लैक का, कितना कर सकते मैक्सिमम आप? आप जो एक मिनिमम कंस्ट्रक्शन कॉस्ट है, अगर मैं आपके साथ कोई डील करता हूँ, मैंने कागज के अंदर दिखाया है कि मैंने एक फ्लैट को बना रहे हैं 20 लाख रुपए खर्च करे, तो मैं भाईचारे में 21 लाख का दे सकता हूँ, 20.5 लाख का दे सकता हूँ, मैं भी जा सकता हूँ क्योंकि गोल में ऑलरेडी 20 लाख में बना रहे भाई 18 लाख थोड़ी लोगे। नहीं नहीं तो जो कंस्ट्रक्शन कॉस्ट है मिनिमम उतना तो होगा जितने मैंने खर्चे में दिखा रखा है। अच्छा अच्छा, तो मतलब मिनिमम क्या हो सकता है, कितना हो सकता है? आप थोड़ा आप खुल के मुझसे बात कर लें, बता दें फिर मैं 60% से अगर इंक्रीज कर दूंगा अगर ऐसी प्रॉब्लम नहीं है तो। उसमें आपको दिक्कत होगी सर। कैसे? हम तो अलग से कॉन्ट्रैक्टर एग्रीमेंट बना लगे कि हमने तो इसे 850 रुपये स्क्वायर फीट में तय कर लिया। मैं तो कह सकता हूँ 20 किलो 18। मुझे कैसे प्रॉब्लम आएगी? आपको प्रॉब्लम आएगी ना, मतलब इतने पैसे में इतने प्लेट का कैसे? नहीं तो वही तो मैं कह रहा हूँ कि अगर आप कहीं मतलब 60% आपका ब्लैक हो जाएगा, 40% आपका व्हाइट हो जाएगा, इतना कोई नहीं करेगा इस इंडस्ट्री में, कोई करेगा नहीं। यहाँ पे मैं रही तो गारंटी में लेता हूँ, मैं लगा रहा हूँ। और जो भी 60% जो है वो हम आपको दुबई में देंगे, दुबई में आप दे देना, बंदा वहाँ मिल जाएगा। चलिए ठीक है, आप मुझे एक बार साइड विजिट मैं कर लेता हूँ, साइड विजिट और क्वालिटी आप देख लेना। So IFI will lower the cost of the flat in the books such that the government gets its minimum tax in the form of stamp duty. The actual deal is done on a much larger amount, out of which 60% straight away goes into the hidden pockets of IFI. Out of the rest of the declared amount, the minimum mandatory tax is paid to the government. The construction costs are subtracted and whatever remains goes into the books as revenue to IFI. This is not even a sophisticated financial scam. This is a blasé attitude towards the law of the land.